जब कभी सांप को चिड़िया के अंडे मिलते हैं तो वो बिना डकार लिए उन्हें निगल जाता है, लेकिन इस चिड़िया के अंडे को चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि पेंडुलिन टिट नाम की ये चिड़िया अपना घोंसला टहनी पर लटकता हुआ बनाती है ताकि कोई शिकारी चाहकर भी वहाँ तक न पहुँच पाए। लेकिन अगर फिर भी कोई सांप किसी तरह इसके घोंसले तक पहुँच जाता है तो भी उसे घोंसले में अंडे नहीं मिलते हैं और घोंसला अंदर से खाली होता है, लेकिन सिर्फ सांप के लिए, क्योंकि अंडे घोंसले में ही होते हैं मगर सांप को नहीं दिखते। और ऐसा इसलिए है क्योंकि घोंसले में जाने के लिए 2 एंट्रेंस होती है, जिससे 2 अलग अलग कमरों में जाया जा सकता है। जहाँ एक कमरा चिड़िया स्पेशली सांप को बेवकूफ बनाने के लिए बनाती है, जो खाली होता है और इसका रास्ता हमेशा खुला रहता है। वहीं दूसरा कमरा जिसका एंट्रेंस छिपा रहता है, उस कमरे में चिड़िया के बच्चे प्रोटेक्टेड रहते हैं।